आखिरी बात यह है कि अभी मेरे भाई कौसर ने कहा कि ट्रंप साहब ने तरजीहात बता दी हैं भाई, लेकिन मुझे आप ज़रा चेक कीजिएगा, आज आप पाकिस्तान में होंगे, लंदन में नहीं होंगे। अमेरिका से कुछ ठंडी हवाएं सुना जा रहा है तहरीक इंसाफ को आने वाली हैं। कोई करारदाद और आ सकती है, कोई सवाल और आ सकता है, कोई वाइट पेपर जारी हो सकता है, कोई ट्रंप साहब उस पर बात कर सकते हैं, कोई मुलाकात हो सकती है। तो ये ऐसी बातें चल रही हैं अगले हफ्ते 10 दिनों में, कच्ची पक्की खबरें हैं। ज़रा कौसर भाई इस पे ज़रा फोकस कीजिएगा, कहीं ट्रंप अपनी तरजीहात से भटक ना जाए।